मुकुंदनगरमध्ये तरुणावर धारधार शस्त्राने हल्ला परिसरात तणावाचं वातावरण मुकुंदनगर येथील मौलाना आझाद शाळेजवळ आज दिनांक तेरा मार्च रोजी सायंकाळी एका तरुणावर धारधार शस्त्रानं हल्ला करण्यात आला या हल्ल्यात नाझीम नामक तरुण गंभीर जखमी झाला असून त्याला तातडीनं खासगी रुग्णालयात दाखल करण्यात आलंय घटनेची माहिती मिळताच भिंगार कॅम्प पोलीस घटनास्थळी दाखल झाले हल्ल्याचं कारण अद्यापही स्पष्ट झालं नसलं तरी पोलिसांनी तपास सुरू केला आहे या घटनेनंतर काही काळ मुकुंद नगर परिसरात तणावाचं वातावरण निर्माण झालं होतं नागरिकांमध्ये भीतीचं वातावरण असून सुरक्षेच्या दृष्टिकोनातून परिसरात पोलीस बंदोबस्त वाढवण्यात आलाय दरम्यान या प्रकरणी पोलिसांकडून पुढील तपास सुरू आहे हल्लेखोरांचा शोध घेण्यात येतोय प्रतिनिधी आझार सय्यद नगर न्यूज ट्वेंटी मस्जिद में नमाज पढ़ते टाइम कुछ लड़के गंदी हरकत कर रहे थे उनको मैंने समझाया कि ये हरकत मस्जिद में करना ठीक बात नहीं है और समझाने के बाद एक लड़का मेरे को बोल रहा है कि तू कौन होता बोलने वाला मेरे को ये हरकत हम करेंगे तू कौन है बोलने वाला बाहर आ तेरे को बताता मैं और बाहर आने के बाद उसने मेरे पे दार वाली चीज़ से कुछ वार कर दिया चेहरे पे और उसके बाद मैं इधर हॉस्पिटल में आया चार पाँच लोग थे वो चार, चार पाँच लोग थे जो मारने के लिए मेरे पांव पे आए थे वो उनके हाथ में धार वाली कुछ चौपर टाइप था छोरी था और वो उन्होंने मेरे घर पे भी हमला करे जाके दुकान के ऊपर हमला करे दुकान को फोड़े पूरा और उसके बाद मैं इधर हॉस्पिटल में आया चालू थी नमाज चालू में कुछ हरकत करे वो बच्चे लोगों ने तो नाजिम उनको समझाया कि भाई ऐसे हरकत मत करो तो वो लोगों ने नमाज के बाद में बाहर आने के बाद में उसको चौपर से यहाँ पे मारे नाजिम को नाजिम को मारने के बाद में हम लोग सब छुड़ाने को गए तो मेरे भी हाथ को लग गए लाए मेरे भी हाथ को चौपर लगे हुआ है तो वो मार के सब लोग भाग गए आठ से दस लड़के थे वो लोग कुछ पहचानते पहचान पहचानते तो नहीं हम कभी देखे नहीं उनको सलाब वो वॉबड़े कॉलोनी में रहते इतना मालूम है नवीन बातिया ताज़ा घड़ाबोड़ियों आज अपना चैनल ला सब्सक्राइब करा